तो फ्रेंड्स, मैं हूं कमरान और आप देख रहे हैं रेलवे न्यूज़। दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का जो टॉपिक है वो ये है कि कितने टाइप के सिग्नल इंडियन रेलवेज में यूज़ करती है, मतलब व्हाट टाइप्स ऑफ सिग्नल्स इंडियन रेलवे यूज। तो आज इस वीडियो में आपको पूरा डिक्लेयर करूंगा कि किस तरीके से सिग्नलिंग सिस्टम का यूज़ किया जाता है इंडियन रेलवे में। तो वीडियो को अंत तक देखना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट करके वीडियो को शेयर कर देना और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि इसी तरह से रेल से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और चैनल पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जहाँ चैनल को सब्सक्राइब करके बिल नोटिफिकेशन आइकन को दबा देना। तो चलिए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, पहले के टाइम पे जो सिग्नलिंग सिस्टम जो यूज होते थे इंडियन रेलवे में, वहाँ पे 3 टाइप के सिग्नल्स यूज होते थे। एग्जाम्पल के तौर पे ले ले तो रेड, येलो और ग्रीन। पर आज के टाइम पे जो रेलवे सिग्नलिंग सिस्टम यूज करता है वो होता है रेड, येलो, डबल येलो और ग्रीन। इसका मतलब क्या होता है इस वीडियो में आपको आज पूरा बताता हूँ। पहले हम बात करते हैं ग्रीन सिग्नल की। ग्रीन सिग्नल का माने होता है कि प्रोसीड, मतलब आप चल सकते हो अपनी मैक्स परमिसिबल स्पीड में। मतलब जो आपकी ट्रेन की मैक्स परमिसिबल स्पीड है 110 हो या 130 हो या 160 हो, तो आप उस स्पीड में चल सकते हो। ये होता है ग्रीन सिग्नल का मतलब। दूसरा होता है डबल येलो। डबल येलो का मतलब ये होता है कि डबल येलो में आप अपनी एवरेज स्पीड पे चल सकते हो। ठीक है, ट्रेन को आपको अपनी एवरेज स्पीड पे ले जाना है, क्योंकि जो आने वाला नेक्स्ट सिग्नल है वो येलो होगा। मतलब वहां पर फिर आपको हल्का कर देना है। येलो में आपको 40 किलोमीटर पर आवर से ऊपर नहीं चलाना है। समझ में आ रहा है कि डबल येलो का मतलब होता है कि अपनी एवरेज स्पीड में चलना है, और ये जो आने वाला सिग्नल है वो येलो है, वो ये दर्शाता है। अब हम बात करते हैं तीसरा सिग्नल, वो है येलो। तो डबल येलो के बाद आता है येलो सिग्नल। येलो सिग्नल का मतलब होता है कि आप अपनी ट्रेन को 40 किलोमीटर के ऊपर नहीं ले जा सकते, क्योंकि जो नेक्स्ट सिग्नल आने वाला है वो रेड होगा। इसलिए येलो सिग्नल को रेड के आगे लगाया जाता है कि वो कॉशन, मतलब वो बताती है लोको पायलट्स को कि जो नेक्स्ट सिग्नल आने वाला है वो रेड है। ये उनको आगाह करता है और बता देता है कि नेक्स्ट सिग्नल रेड है। और चौथा सिग्नल होता है रेड। रेड का मतलब होता है स्टॉप एंड डेंजर, मतलब इससे आगे नहीं बढ़ना है, यहाँ पे आपको रुक जाना है, आगे लाइन क्लियरेंस नहीं है या आपका यहाँ पे सुटेबल स्टॉप है, इसे रेड सिग्नल लगाया जाता है। तो पहले के टाइम पे दोस्तों जो यूज होते थे 3 सिग्नल, ग्रीन, येलो और रेड। अब जो यूज होती है यहाँ पे यूज होते हैं ग्रीन, डबल येलो, येलो और रेड। यहाँ 4 किस्म का सिग्नल आज के टाइम पे इंडियन रेलवे में यूज किया जाता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से इंडियन रेलवे अपने सिग्नल सिस्टम को यूज करते हैं और लोगों पास को किस तरीके से समझ में आता है कि किस तरीके से ट्रेन को चलाना है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कमेंट करके वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि इसी तरह से रेल से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। और चैनल पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और नए टॉपिक के साथ किसी और नए वीडियो में। तब तक के लिए रखें अपना ख्याल।